3000 सालों से जीवित ये बिल्ली लड़की के शव पर चढ़कर गहरी सांस लेती है और सीधे उसको पुनर्जीवित कर देती है। लड़की के जिंदा होते ही उसकी आंखें बिल्ली की तरह अंडाकार में बदल जाती है। फिर वो देखती है कि उसकी आंखों में कुछ अजीब तरह का एहसास होने लगा है और आकाश में उड़ रहे पक्षी उसे स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगे हैं। फिर वो जमीन की ओर देखती है तो एक मकड़ी के पैरों के बाल भी उसे स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे होते हैं। बाद में वो चारों पैरों पर खड़ी होकर बिल्ली की तरह जमीन पर रेंगने लगती है। फिर वो अपना घर ढूंढती है और लंबी छलांग लगाकर दूसरी मंजिल पर पहुंच जाती है। अगले दिन गलती से एना शेल्फ से नीचे गिर जाती है, लेकिन बिना किसी चोट के वो चारों पैरों पर खड़ी रह जाती है। एना हैरान होती है कि इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद भी उसे एक खरोच तक नहीं आई। फिर रात को एना देखती है कि उसके पड़ोसी जोर जोर से पार्टी कर रहे हैं। एना जाती है और लात मारकर उनका दरवाजा तोड़ देती है। फिर वो कूदकर मेज पर चढ़ जाती है और स्क्वाड गन उठाकर स्टीरियो को खराब कर देती है। फिर वो उस लंबे बालों वाले आदमी पर कूदती है और लात मारकर बेहोश कर देती है। घर जाकर एना एक चमड़े की पोशाक पहनकर लिपस्टिक और